कभी हमें लगता है कि हमारी दुआएं सुनी नहीं जा रही और हम नमाज़ें पढ़ रहे हैं, दुआएं मांगते हैं, मगर ज़िंदगी वैसे ही रहती है। लेकिन एक बात याद रखो, अल्लाह ताला कभी भी किसी का मेहनत ज़ाया नहीं करता। वो सब कुछ देख रहा है और सब कुछ सुन रहा है। अगर रात की तन्हाई में रोते हो, तो वो आंसू कभी भी ज़ाया नहीं होंगे। अल्लाह देर करता है क्योंकि वो जानता है कि अब क्या करना है। जो तुझे आज नहीं मिला, कल उससे बेहतर मिलेगा। बस दुआएं मांगते रहो, नमाज कायम रखो और अपने रब पर यकीन रखो।